हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू द चैनल। आप देख रहे हैं लॉस्ट ट्रैवलर ब्लॉग्स को। मेरा नाम है अंकित। स्वागत करता हूं आपका एक नई वीडियो के साथ। आज का टॉपिक ये है कि क्या साइलेंसर बदलने से जो बाइक है या कार है उसमें पावर बढ़ जाती है, इसके बारे में हम बात करेंगे। हालांकि साइलेंसर बदलने से आपने बहुत सारे बुलेट वालों को देखा होगा, बहुत सारे कार वालों को देखा होगा, जो साइलेंसर बदलते हैं उनकी आवाज़ बदल जाती है। हाँ प्लीज, ये तो बात एकदम ठीक है कि हाँ, साइलेंसर बदलने से आवाज़ में बदलाव आ जाते हैं। इसके साथ साथ ही बहुत लोगों के मन में सवाल ये होता है कि क्या पता साइलेंसर बदलने से हमारे इंजन ख़राब ना हो, बैक प्रेशर। कई लोगों को ये नहीं पता बैक प्रेशर क्या होता है, वो चेंज होता है नहीं होता है। जो इमिशन नॉर्म्स होते हैं वो इफेक्ट करेंगे कि नहीं करेंगे, बाइक की पावर बढ़ेगी या कम हो जाएगी, उन सब सवालों के आज मैं इस वीडियो में आपको जवाब देने वाला हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं, जो कंपनी जो हमारी पाइप देती है वो क्यों देती है। वो इसीलिए देती है, साइलेंसर पाइप जो होती है वो क्यों देती है, वो इसीलिए देती है क्योंकि साउंड को कम किया जाए। डायरेक्टली अगर हम इंजन में से निकलने वाली जो आवाज़ है उसको हम साइलेंसर में जोड़ देंगे तो मे भी जो साउंड है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, और दूसरा एक नॉइज़ पोल्यूशन भी एक कारण बन जाएगा। उनको वो भी फॉलो करना पड़ता है, क्योंकि हर एक कंट्री में, हर एक स्टेट्स में हम बोल सकते हैं कि एक लिमिटेड उनके लॉज होते हैं जिसको हर कंपनीज को फॉलो करने होते हैं, जिसके बियॉन्ड वो नहीं जा सकते। दूसरी चीज़ आगे जो बाइक है, अब जब उन्होंने बनाई है तो मेन फ्यूल इकोनॉमी में फ़र्क ना पड़े, उस साइलेंसर पाइप से फ्यूल पे भी, फ्यूल जो एवरेज एरिया की बाइक है कार, उस पर भी फ़र्क पड़ता है। वो लगाते हैं जिससे कि बेस्ट एवरेज मिल सके, बेस्ट टू बेस्ट आपको वो डिलीवर कर सके, इसलिए वो लगाते हैं। तीसरी चीज़, कंपनी एक गैप छोड़ती है कि आपकी जैसे साइलेंसर हमने बदला तो उसे 100% पावर जो आपकी बढ़ जाती है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बट जो कंपनीज़ हैं वो थोड़ा लिमिटेशन में रखती है, वो चाहे बाइक हो चाहे वो कार हो, वो ऐसा क्यों रखती है उसके बारे में हम बात करें। अब दूसरी कंपनी जो है, जब वो लॉन्च होती है, जब लॉन्च करती है उसको टेस्टिंग होती है, उस टेस्टिंग को कंपनी को फॉलो करना पड़ता है, जिसकी वजह से लाइक अगर कंपनी ने पाइप बनाई है उसमें कैटलिस्ट कन्वर्टर लगा होगा जो पोल्यूशन कम करेगा, तो उसके बाद एक मफलर लगा होगा जो नॉइस पोल्यूशन कंट्रोल करेगा। ये सब चीज़ें कंपनी को फॉलो करनी पड़ती हैं, और जब दौरान टेस्टिंग के दौरान फॉलो करनी पड़ती हैं, और उसी के साथ वो उस कड़े को लॉन्च करती है। अब कंपनी ने ये सारा एग्जॉस्ट सिस्टम लगा दिया, इसका एक नेगेटिव फीडबैक भी है। नेगेटिव फीडबैक ये है कि लेट्स सपोज पिस्टन में से जितना भी स्मोक निकला सब बाहर निकला। बाहर निकलने के बाद अगर उसकी जो पावर देखेंगे, फ्री फ्लो में देखेंगे, वो ज़्यादा होगी। बट अगर वही उसके आगे अगर साइलेंसर पाइप लगा दिया आपने, तो उसके अंदर कैल्टिक कन्वर्टर लगा हुआ है, आगे मफलर लगा है जो कि एक प्रेशर क्रिएट कर रहा है बैक टू पिस्टन, बैक टू इंजन को प्रेशर क्रिएट कर रहा है, जो प्रॉपर हवा को फ्री फ्लो नहीं होने दे रहा है, वो उसको कट डाउन कर रहा है, जिसके वजह से बैक प्रेशर इंजन पे जनरेट होता है, जो कि एक नेगेटिव फीडबैक है हमारी इसके लिए, जिसकी वजह से हमारी जो पावर है वो भी कम हो जाती है। बैक प्रेशर को ये मत समझिएगा कि वापस से कोई प्रेशर लगा रहा है, नहीं। जो बस ये है कि जो फ्री फ्लो था उसको थोड़ा सा प्रेशर लग रहा है निकालने में, और थोड़ा ब्रेकेज हो रही है, थोड़ी सी हिंड्रेंस आ रही है उसको प्रॉपर फ्लो होने में, उसको हम बैकफायर कहते हैं। अब जो कंपनी है वो इस बैक प्रेशर को थोड़ा एडवांटेज लेती है फ्यूल इकोनॉमी ठीक करने के लिए। उसका ये है कि जब बैक प्रेशर लगता है तो जो इंजन है वो इतने अच्छे से एयर को सक नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से जो फ्यूल इकोनॉमी है वो थोड़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब कुछ लोग क्या करते हैं कि पूरा एग्जॉस्ट है वो निकाल देते हैं, और उसके बाद जो पावर जो होती है वो बहुत बढ़ जाती है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप पूरा एग्जॉस्ट जो बैंड पाइप है वो सब हटा देंगे तो फ्री फ्लो बढ़ जाएगा, तो इंजन की पावर और बढ़ जाएगी और आपको चलाने में आसानी होगी। बट नहीं, उससे इंजन को नुकसान पड़ेगा। हालांकि थर्ड पार्टी हैं कुछ, जैसे हमारी Bandit.com है, ये सब जो है साइलेंसर्स बनाती हैं, और कुछ अच्छी कंपनीज़ हैं जो ये भी ध्यान में रखती हैं, एमिशन नॉर्म्स को भी ध्यान रखती है कि हाँ इतनी एमिशन नॉर्म्स जो हमारे इंडिया में है वो रहे वो। बट वो साथ में कैटेलिटिक कन्वर्टर देती है, जो कि उसको आप लगा सकते हैं और हटा भी सकते हैं। हाँ, ये लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि इन जो साइलेंसर बदलने से हमारे अच्छे परफॉर्मेंस, साइलेंसर लगाने से हमारे इंजन की पावर बढ़ जाती है और नुकसान भी नहीं होता है। और ये अलग अलग साइलेंसर लगाने से अलग अलग आवाज़ हमें देखने को मिलती है। कंपनीज है, एक जो एरो है, ये भी कंपनी है, ये क्या करती है, परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट का दावा नहीं करती है परफॉर्मेंस बढ़ाने का, बट फिर भी हाँ एक लिमिट तक बढ़ जाती है। अब ये नहीं है कि आपका एकदम फ्री फ्लो हो गया तो भी इंजन को बहुत फ़ायदा हुआ, नहीं। ये ज़्यादा होने जो बैक प्रेशर है वो ज़्यादा होने में दिक्कत है और कम होने में दिक्कत है। अब क्या होता है, जब इंजन में कंबशन होता है, कंबशन से एयर बाहर निकलती है, एयर बाहर निकलने के बाद वो पीछे वैक्यूम क्रिएट करती है जो और हवा बाकी निकले। अब वही इसी जगह पे अगर वहाँ वैक्यूम ना हो गया, ज़्यादा प्रेशर क्रिएट हो गया, तो प्रेशर क्रिएट होने के बाद ये होगा कि न्यू एयर आएगी नहीं, कंबशन होगा नहीं, इंजन काम करना बंद कर जाएगा। तो ये भी एक ड्रॉबैक आपका देखने को मिल सकता है।
अब इंडियन में क्या दिक्कत है, इंडियन यहाँ पे जो पुलिस वाले होते हैं वो ये देखते हैं कि रिजेक्टेड है या एक्सेप्टेड है। बहुत सारे जो 500-500 रुपये 4,000 रुपये में बंदे लगवा तो लेते हैं बुलेट में, और प्लीज़ वो बहुत ज़्यादा इलीगल है और ऊपर से वो हमारे इन्वायरमेंट को बहुत ज़्यादा हार्म भी कर रही है। इमिशन नॉर्म्स को देखते ही नहीं है, वो बस फ्री फ्लो बढ़ाती हैं और आपके इंजन को भी ख़राब कर रही है। हालांकि जो पुलिस वाले होते हैं वो सिर्फ एक्सपायर डेट देते हैं आपके पोल्यूशन में आपने दिया, वो बस देखते हैं एक्सपायर कब हो रहा है बस, वो ये नहीं देखते पास है फेल है कुछ नहीं। उनको पता उन्हें पैसे से मतलब होता है, बट हाँ फिर भी कुछ लोग हैं जो देखते हैं और उस टाइम पे आपको काफ़ी भारी चालान देखने को मिल सकता है या आपको भारी चालान पे करने को मिल सकता है। हालांकि कुछ अच्छे एग्जॉस्ट भी आते हैं आपके, जैसे बुलेट में अगर 500-600 किलो तो वो तो कोई काम का ही नहीं है, बट हाँ वही 5-6-7 हज़ार पे जाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे जो आपकी परफॉर्मेंस भी बढ़ाएंगे, ऊपर से इमिशन नॉर्म्स भी फ्लो करेंगे और आवाज़ भी जो है आपकी बाइक अच्छी हो जाएगी। आज के लिए इतना ही। एक और क्वेश्चन है कि बहुत लोग सोचते हैं, बहुत लोग पूछते हैं कि साइलेंसर चेंज कराने के, एग्जॉस्ट सिस्टम चेंज कराने से आपकी बाइक पे इफेक्ट पड़ेगा। तो नहीं, बाइक पे इंजन पे इफेक्ट नहीं पड़ता है। हालांकि आपकी आवाज़ और परफॉर्मेंस कई बार बढ़ जाती है और कई बार कम हो जाती है अगर उसमें बैक प्रेशर का एक दिक्कत हुई तो यही ट्राई करें कि आप थोड़े से पैसे और लगाएं और अच्छी कंपनी का ही जो है, जो थर्ड पार्टी है, जो एरो हो गई या बैंडवुड हो गई, इनसे आप लगवाएं तो सही रहेगा। फिलहाल के लिए इतना ही। होप करता हूँ आपको समझ में आया हो। प्लीज़ वीडियो को लाइक करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा। अगर आप चाहते हैं मैं कुछ इंप्रूव करूँ तो आप उसे मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।